अब देखिए दोस्तों, ये देखिए, झिमाती बारिश यहाँ तक आ रहा है पानी की दौड़ से। देखिए बारिश होते हुए दोस्तों, और इंजॉय करिए वेदर चाय पकौड़ी के साथ। ये एकदम गर्मा गर्म मैगी खाइए। कोशिश करिए पहाड़ों की तरफ ना जाइए ऐसे मौसम में, बारिश का मौसम। पहाड़ नीचे गिरते हैं टूट के, लैंड स्लाइडिंग हो रही है आजकल, तो आप लोग थोड़ा सा सचेत रहें। बाकी मौसम ठीक हो जाने के बाद आप लोग ट्रैवल करिए, घूमिए, मज़े करिए, ऐश करिए, चिल करिए। ओके, टेक केयर, बाय बाय, जय श्री राम, हर हर महादेव। एक छोटा सा ब्लॉग था।